ये रही मेरी नई लकड़ी वाली गन, अब तो मजा आएगा। भैया भैया ये लो नई गन। चल हट, अब तो इसे चलाऊंगा। अरे छोटू बेटा ये तो बहुत अच्छी है। हाँ भैया, प्लीज कोई मुझे बचाओ। कौन बचाएगा तुझे? अरे ये तो छोटू की आवाज है, तू परेशान करेगा इसे। ये ले मेरी नई गन का शॉट। मजा आया बेटे। छोटू बेटा तुम ठीक हो ना? चलो मेरे साथ। थैंक यू दादा।